हेलो गाइस, आज हम जानने वाले टॉप 5 इंटरेस्टिंग फैक्ट। फैक्ट नंबर 1, एक साल में 31 करोड़ 5,56,226 घंटे होते हैं। फैक्ट नंबर 2, जब कोई व्यक्ति खर्राटे मार रहा हो तो वह सपने नहीं देख सकता। फैक्ट नंबर 3, ब्राज़ील को सांपों का देश कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर इतने सांप होते हैं जितने दुनिया में आपको कहीं पे भी नहीं मिलेंगे। फैक्ट नंबर 4, चींटी अगर एक बार सो जाए तो वह दोबारा नहीं जाग सकती। फैक्ट नंबर 5, अमेजन के लोगों में एरो का मतलब है कि उनके पास A to Z सामान मिल सकता है। गाइस, आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक यू सो मच।